तो दोस्तों यहाँ पर केबीसीएल से संबंधित कई नोटिस निकल कर आ रहे हैं सेबी की इस वेबसाइट पर। देख सकते हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको देखने मिलेगा कि मार्च 2025 को यहाँ पर देख सकते हैं डेट को। यहाँ पर केबीसीएल का कई नोटिस को देखने को मिल रहा है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर सब कुछ दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देख सकते हैं आप लोग, ये सब नीलामी जो हो रही है उससे संबंधित है दोस्तों ये नोटिस। हालांकि वैसे इसमें कुछ खास नहीं है। चलिए फिर भी मैं आपको एक बार इस नोटिस को खोलकर दिखा देता हूँ। और दोस्तों क्या हाल है आपके। चलिए आज मैं आपको बता देता हूँ सेबी की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिस निकल कर आया है। केबीसीएल जो कंपनी थी, केबीसीएल इंडिया लिमिटेड यानी कल्पतरू, उस केबीसीएल इंडिया लिमिटेड मामले में ई नीलामी में जो संपत्ति के क्रेता को बिक्री प्रमाण पत्र जारी किया गया है। चलिए मैं आपको पूरी अपडेट बता देता हूँ स्टेप बाय स्टेप। देखते हैं। हालांकि ये नोटिस इंग्लिश में ही आता है जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। इसका हिंदी में अनुवाद कर लेता हूँ इस नोटिस का। देखते हैं पूरी न्यूज़ को। तो साथियों ये रहा ऑफिशियल नोटिस। जो भी साथी अपने आप से पढ़ना चाहते हैं तो इसे पढ़ सकते हैं। वैसे इस नोटिस में कुछ खास नहीं है, बस वही है कि नीलामी जो हुई है, ये नोटिस नीलामी से संबंधित है। चलिए जो भी पढ़ना चाहते हैं तो अपने आप से पढ़ सकते हैं। मैं स्टेप बाय स्टेप सब कुछ दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो चलिए साथियों मैं इस वीडियो को यहीं वाइंड अप करता हूँ। आगे कोई भी अपडेट आती है इस केबीसीएल इंडिया लिमिटेड से संबंधित या कल्पतरू बोल सकते हैं, इससे रिलेटेड कोई भी न्यूज़ आती है तो मैं आपको उस न्यूज़ को सबसे तेज़ अपने इस चैनल पर दे दूँगा। तो इसलिए तो मैं बोलता हूँ आपसे कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप शेयर करना चाहते हो तो कर सकते हो किसी भी साथी के पास। तो धन्यवाद साथियों।